मिट्टू बेटे, क्या खा लिया मिट्टू ने? गुस्सा नहीं होते मम्मी से? हाँ किट्टी मिट्टू तो है ही, छोटा मिट्टू है ना, गुस्सा नहीं होते मम्मी से? क्या खाया मिट्टू ने? क्या खाया मिट्टू ने? मिट्टू को अब कुछ नहीं खाना, अब दाल चावल खाना ना, दाल चावल खाना। नहीं है मिट्टू, नहीं है, किट्टी बिट्टी है। किसका है मिट्टू? मम्मी का? मम्मी का है मिट्टू? मम्मी का बेटा है? मम्मी का बेटा है? हैं? किसका है? मम्मी किसकी है? दीदी की है कि मिट्टू की? किसकी है वो? दीदी की है कि मम्मी?